Welcome to Delhi 9 News Channel. Allahwa, dear friends. On behalf of the Spiritual Assembly of Delhi, I, Karishma, I, Adir, would like to welcome you all on the specious occasion of the 203rd birth anniversary of Baha'u'llah. Well, because of the ongoing pandemic, we could not celebrate the twin birth anniversaries at the temple this year. But with the guidance of the local spiritual assembly of Delhi, we could have the celebrations at the level of neighborhoods, family, and also at the level of individual. Also, we had a two-day online celebration where friends from different neighborhoods had participated in prayers and the cultural program. जैसा कि हम जानते हैं कि इस वर्ष महामारी के दौरान हम मंदिर में बाब और बहावला की जन्म जयंती नहीं मना पाए, लेकिन लोकल स्पिरिचुअल असेंबली के मार्गदर्शन से हमने यह कार्यक्रम सामुदायिक, व्यक्तिगत और पारिवारिक रूप में मनाया है और पूरे दिल्ली के क्लस्टर के लिए ऑनलाइन कार्यक्रम भी आयोजित किया गया, जिसमें दिल्ली के विभिन्न भागों से लोगों ने प्रार्थनाएं और सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लिया। So let's have a glimpse of these celebrations. Allahwa, dear friends, on behalf of the Spiritual Assembly of Delhi, I, Karishma, and I, Adim, would like to welcome you all on the auspicious occasion of the 203rd birth anniversary of Baha'u'llah. Allahwa, priya mitragan, hum स्थानीय आध्यात्मिक सभा के पक्ष से आप सभी का स्वागत करते हैं बहावला के 203 जन्म जयंती में। So friends, as we know, a day without prayer is a day without blessing, and a life without prayer is a life without power. तो इस पावन अवसर पर हम बगैर प्रार्थना के कैसे शुरुआत कर सकते हैं और ईश्वर के आशीर्वाद से कैसे वंचित रह सकते हैं? तो मित्रों, हम लोग चलिए प्रार्थनाओं से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले प्रार्थना करेंगे निशांत और समीर अंग्रेजी में, और उसके बाद प्रभा संत नगर से, उसके बाद मिसेस इतिश्री हिंदी में, फिर नीरज करेंगे हिंदी में, और आखिर में बहाई हाउस के कुछ युवा अंग्रेजी में प्रार्थना चांट करेंगे। तू ही मेरा माँ।
Ocean of God's mercy hath been manifested unto men, the day in which the day star of his loving kindness hath shed its radiance upon them, the day in which the clouds of his bountiful favor have overshadowed the whole of mankind. Now is the time to cheer and refresh the downcast through the invigorating breeze of love and fellowship and the living waters of friendliness and charity. They who are the beloved of God, in whatever place they gather and whomsoever they may meet, must evince in their attitude towards God and in the manner of their celebration of his praise and glory such humility and submissiveness that every atom of the dust beneath their feet may attest the depth of their devotion. The conversation carried by these holy souls should be informed with such power that these same atoms of dust will be thrilled by its influence. They should conduct themselves in such manner that the earth upon which they tread may never be allowed to address to them such words as these: I am to be preferred above you for witness how patient I am in bearing the burden which the husbandman layeth upon me. I am the instrument that continually imparteth unto all beings the blessings with which he who is the source of all grace hath entrusted me. Notwithstanding the honor conferred upon me and the unnumbered evidences of my wealth, a wealth that supplieth the needs of all creation, behold the measure of my humility. Witness with what absolute submissiveness I allow myself to be trodden beneath the feet of men. Beseech ye the one true God to grant that ye may taste the savor of such deeds as are performed in his path, and partake of the sweetness of such humility and submissiveness as are shown for his sake. Forget your own selves and turn your eyes towards your neighbor. Bend your energies to whatever may foster the education of men. Nothing is or can ever be hidden from God. If ye follow in his way, his incalculable and imperishable blessings will be showered upon you. This is the luminous tablet. Whoso verses have streamed from the moving pen of him who is the Lord of all worlds. Ponder it in your hearts, and be ye of them that observe its precepts. Excerpt from the writings of Baha'u'llah. Mere Isur, Vahada.
यह वह दिवस है जब ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ अनुकंपाओं की वर्षा मानव जाति पर की गई है। वह युग जब समस्त सृजित वस्तुओं में उसकी अनंत कृपा भर दी गई है। दुनिया के सभी लोगों के लिए यह आवश्यक है कि वे अपने मतभेदों को भुला दें और पूरी एकता तथा शांति के साथ प्रभु द्वारा संरक्षित प्रेम तथा दया के वृक्ष तले शरण लें। उनके लिए यह आवश्यक है कि जो कुछ भी उनके चरित्र को ऊंचा उठा सके उसके प्रति समर्पित रहें और सर्वोत्तम हितों के लिए किए गए कार्यों को प्रोत्साहन दें। दोनों के ही 200वें जन्म महोत्सव का हमने आनंद ले पाए और उनके जो मैसेजेस है, उनकी जो वाणी है, उनकी जो शिक्षा है, हम दूर दूर तक पहुंचा पाए।
जो एक जीवन समुदाय का निर्माण कर रहा है और बहाउल्लाह द्वारा प्रॉमिस की गई उस नई सभ्यता की ओर हमें ले जा रहा है. So in the last 3 years, our generation was privileged enough to observe the bicentennial of both Baha'u'llah and Ba'ath. Because of these two great events, we have been able to take the messages of Ba'ath and Baha'u'llah to every nook and corner, thus establishing a vibrant community which is paving its way to the new civilization promised by Baha'u'llah. With this note, I would like to invite Dr. Gautam for enlightening us about today's occasion. तो मित्रों, हम डॉक्टर गौतम का स्वागत करते हैं. वो हमें आज के महत्व के बारे में एक छोटा सा वक्तव्य सुनाएंगे. 2020 is a year that is not going to be forgotten easily. It has brought about many changes in our lifestyle. Somewhere made us realize that all the nations are interdependent on each other. And somewhere we should reflect back and look at our spiritual and moral duties. How did we reach to this stage? Did it happen suddenly? Or this was slowly happening and we did not realize? We first united into tribes, villages, cities, nations, and now is the time to unite as one earth. We should be proud and proudly say that we are the world citizen. Earth is but one country and mankind its citizen. As for my technology savvy friends, I can say, like every time a new phone comes, a new software update comes. Similarly, the earth has become new, everything is renewed, things have changed. And a new software has also come. It's time to download and update ourselves. A new religion has come for the earth. In the Hindu scripture, it has been promised, Jab jab dharm ki hani hogi, tab tab is dharti pe Ishwar avtar leke aayenge, tab sabhi logon ko Ishwar ki sharan mein aana chahiye. All the people of the world are awaiting two manifestations. In the Bible, the Jews were promised Lord of hosts and the Messiah. In the Gospel, the return of Christ and Elijah. In the religion of Muhammad, there is a promise of Mahdi and Messiah, and same in all the religions of the world. It has been promised that the two manifestations will transform the earth. The world of existence will be renewed. Justice and truth will encompass the world. Enmity and hatred will disappear. All causes of division amongst people will be eradicated. Races and nations will vanish. And all the world, all the countries will unite as one. And harmony and concord will appear. The Baha'i dispensation starting from 1844 was heralded by the Bab, meaning the gate, who for 9 years of his dispensation showed the path of love, unity and justice to mankind and prepared the people of the world for him whom God will make manifest, which was Baha'u'llah. Definitely friends, Baha'u'llah hamare liye aaye hai ek utva ka message leke, aur ye jo shuru hua tha 1844 mein jab बाब ने मुल्ला हुसैन के सामने डिक्लेरेशन किया था, और तब से लेके बाब ने प्रेपरेशन किया उस दिन का सबको कि कैसे बहाउल्लाह जो प्रॉमिस वन है वो आएंगे. और जब बहाउल्लाह आए और उन्होंने डिक्लेयर किया और मानव को एक शुभ संदेश दिया. और तो ओके फ्रेंड्स, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं हमारे कल्चरल प्रोग्राम की ओर. तो आगे आपको क्या लगता है, कौन सा बगीचा ज्यादा सुंदर है? एक वो बगीचा जहाँ पे शायद सिर्फ एक ही कलर के फ्लावर्स है, या फिर एक दूसरा बगीचा जहाँ पे अनेकों रंगों के फ्लावर्स है, फूल है, खिले है वहाँ पे? जी, मुझे लगता है कि बेशक वही बगीचा ज्यादा सुंदर होगा जहाँ पे अनेक रंगों के फूल होंगे.
बिल्कुल, हमारी विभिन्नता ही हमारी शक्ति है. The beauty of the world lies in the diversity of people, and so is the culture of our country and of the whole world. तो मित्रों, आज हमने प्रार्थनाएं की है और हमने बहाउल्लाह के विषय में कुछ जाना है, लेकिन अभी हम चाहेंगे कि हम सांस्कृतिक भाग में जाए, जो कि इस कार्यक्रम को अधूरा ना छोड़े. तो चलिए हम सांस्कृतिक भाग में जाते हैं. तो सबसे पहले आ रहे हैं हरकेश नगर से दो युवा, जाफर और प्रकाश, एक सुंदर सा गीत लेके. स्थापित करने को देखो आया है वो. Yeah.
वाह क्या गीत था, दे दिया है उन्हें उन्होंने हमें कृष्ण आजम। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स, अगर हमारे पास संविधान नहीं होता तो शायद हम इस तरीके से इतना पावरफुल नहीं होता, हम इस तरीके से एक नहीं होते। तो इसी संविधान के कारण चाहे हम दुनिया के किसी भी कोने में जाए, हम बहाइज एक है, हम अपने धर्म में अडिग रहते हैं। बिकॉज ऑफ द पावर ऑफ गवर्नमेंट वी ऑल आर स्टेडफास्ट एंड वी ऑल बहाइज एज वन, वी स्टे यूनाइटेड। तो फ्रेंड्स, हमें पता है कि हमारे जो युवा है, किशोर है, बहुत सारे समुदाय में काम कर रहे हैं, वो प्रभु धर्म के जो शिक्षाएं हैं वो विभिन्न गतिविधियों के द्वारा आगे ले जा रहे हैं। तो हमारे इसी बहुत सारे समुदाय से कुछ फ्रेंड्स हैं, स्पेशली जो किशोर और युवा, वो हमारे लिए एक शॉर्ट स्किट लेके आ रहे हैं। और ये जो समुदाय है वो बदरपुर से है। So now I would like to welcome the junior youth and youths of Badarpur community. So they'll be presenting a short skit for us. अगली सामुदायिक बैठक में सभी अपने उस मित्र को देखकर बहुत प्रसन्न हुए जिनकी उनकी कमी महसूस हो रही थी। तो दोस्तों, कोई भी मनुष्य दीप की तरह नहीं होता, यह कहावत प्राय पूरी दुनिया में प्रचलित है। हम में से कोई भी अकेला बहुत दूर नहीं जा सकता। सामुदायिक जीवन हमारे अस्तित्व का आवश्यक भाग है। थैंक यू। अलविदा दोस्तों, आज हम एक समुदाय की वास्तविकता के बारे में जानेंगे जहां एकता है, लेकिन ऐसा क्या हुआ, चलिए देखते हैं। अलविदा दोस्तों। अलविदा। कैसे हो? अच्छे। मेरे एग्जाम चल रहे हैं। आप सभी के एग्जाम कैसे चल रहे हैं? अच्छे। अच्छा चल रहा है। चलो अब हम इसी के बारे में चर्चा करते हैं। अरे मित्र, मैं जानना चाहता हूँ। क्यों? मेरे को कुछ काम है। ठीक है दोस्तों, आप लोगों ने एक बात गौर करी क्या कि आज भैया दास से थे? हाँ। गौरव हमसे दूर रहने की सोच रहा है। मुझको लग रहा है गौरव में कुछ अलगाव की भावना आ रही, तो हम उसे कैसे सुधार सकते हैं? मेरे पास एक आइडिया है। क्या? डिनर के कुछ समय बाद हाथ सेकते हुए चमकदार सुलगते हुए लकड़ी का टुकड़ा अंगीठी से अलग रखते हुए लकड़ी का टुकड़ा ठंडा होने के बाद दोबारा अंगीठी में रखते हुए डिनर के बाद घर लौटते समय आपने मुझे उस अदी में सबक किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगली सामुदायिक बैठक में सभी अपने उस मित्र को देखकर बहुत प्रसन्न हुए जिनकी उनकी कमी महसूस हो रही थी। तो दोस्तों, कोई भी मनुष्य दीप की तरह नहीं होता, यह कहावत प्राय पूरी दुनिया में प्रचलित है। हम में से कोई भी अकेला बहुत दूर नहीं जा सकता। सामुदायिक जीवन हमारे अस्तित्व का आवश्यक भाग है। थैंक यू। तो मित्रों, जैसे कि हमने इस नाटक में देखा
कि जब हम सेवा के पथ पर चलते हैं तो हमें अकेले नहीं चलना है, बल्कि हमें अपने साथ कोई और साथियों की जरूरत है। तो बहुत बहुत धन्यवाद बदरपुर के मित्रों को जिन्होंने सुंदर नाटक प्रस्तुत किया है। तो अब अगला जो पेशकश है वो है दिल्ली के अलग अलग कोनों से कुछ छोटे छोटे सुंदर सुंदर बच्चे एक गीत लेके आ रहे हैं जो कि पहाड़ी बाल कक्षा में आते हैं, तो आप लोग प्लीज इसे एंजॉय करिए। Happy birthday, Baha'u'llah! Happy birthday, happy to the Bob too! Ready, go? Love, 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 love your fellow man. Wolf, let's have the world begin. Born of creation, so he created to love, love, love him and humanity. Love, love, love the everlasting good. Love, love, love the seed of brotherhood. Love all creation, for he created thee to love, love, love him and humanity. Love God's creatures, be they near or far. See each human as a shining star. Love all creation, for he created thee to love, love, love him and humanity. Done! Okay friends, he's done but we are not. Well, I would like to thank the radiant faces who just gave us the message of love. तो इन प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों जो अभी हमें प्रेम का संदेश देके गए हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और अब हम अपने कार्यक्रम की आगे बढ़ते हैं। तो अभी हमारे लिए गोविंदपुरी से दानिश एक कविता बताएंगे हमें, और वो है बहावला और महामारी के बारे में। सो आई वुड नाउ लाइक टू वेलकम दानिश फ्रॉम गोविंदपुरी फॉर हिज पोम ऑन बहावला एंड द पैंडेमिक। आप सभी को बाब और बहावला के जन्म दिवस पे हार्दिक शुभकामनाएं। इस पावन मौके पर कुछ कहने का मौका मिला है, इसके लिए तहे दिल से स्थानीय आध्यात्मिक सभा का शुक्रगुजार हूँ। वक्त ज्यादा जाया ना करते हुए मैं कुछ लाइनें सुनाना चाहता हूँ। वो जुल्म की तलवार से नहीं डरते, किसी ताऊत की चौखट पर नहीं रखते, वो जलादी साहिल पर अपनी कश्तियां सारी, वो जलादी साहिल पर अपनी कश्तियां सारी इस कौम के खातिर कई साल जेल में गुजारी। या बहावला, या बहावला। अल्लाह का जो फरमान था, अल्लाह का जो फरमान था बहावला के द्वारा मानव जाति के नाम था। उस कलाम में एक ही फरमान था, एक विश्व, एक धर्म, एक मानव जाति का नाम था। कई जुल्मों सितम किए उन पर, कई जुल्मों सितम किए उन पर, जेल की सलाखों में डाल दिए गए, शहरों से निकाल दिए गए, परिवारों से दूर कर दिए गए, फिर भी चेहरे पे मुस्कान थी, फिर भी चेहरे पे मुस्कान थी, लबों पे सबके लिए सलामती की दुआएं थी, क्योंकि सलामती की दुआएं थी। एक कलाम जो था लोगों तक पहुंचाना, एकता का पैगाम जो था। ना रंग होगा उसका, ना रूप की होगी छाया, ना रंग होगा उसका, ना रूप की होगी छाया, जात पात से ना होगा उनका कोई रिश्ता, जो होगा एक ही गुलदस्ता, जो होगा एक ही गुलदस्ता, होंगे कई प्रकार के फूल, होंगे कई प्रकार के फूल, पर खुशबू एक ही होगा, होगी स्त्री पुरुष की सामान्यता, बच्चे बूढ़े स्त्री पुरुष या हो शोषित, सब होंगे आध्यात्मिक गुण से पोषित। आओ उठ खड़े हुए, आओ उठ खड़े हुए, प्रभु धर्म का गुणगान करें, उन शहीदों को याद करें जो कौम के खातिर दी थी कुर्बानी, उन शहीदों को याद करें जो कौम के खातिर दी थी अपनी कुर्बानी, रोजाना की जिंदगी से कुछ वक्त निकाल कर प्रभु धर्म के नाम करें। या बहावला, या बहावला। और चार मिसरे और भी हैं। बीते पैंडेमिक टाइम काफी दुख दर्द
गया जहाँ पे सिर्फ बहावला की दुआएं राइटिंग्स बस उनका ही सहारा था मनोबल बढ़ाने के लिए। तो उनके ऊपर कुछ लाइनें हैं। या बहावला कभी मायूस मत होना, कभी मायूस मत होना बहावला के सर जमीनों पर, कभी मायूस मत होना बहावला के सर जमीनों पर, मुसीबत आते रहते हैं मुसीबत डूबते भी हैं, मुसीबत आते रहते हैं मुसीबत डूबते भी हैं, सफर लेकिन नहीं रुकता उम्मीदें टूट जाती हैं, सफर लेकिन नहीं रुकता उम्मीदें टूट जाती हैं, मगर बहावला नहीं थकता, मगर बहावला नहीं थकता उम्मीदें पूरा होकर रहता है। कभी मायूस मत होना बहावला के सरजमीनों पर। बहावला वाकिफ है वो निगेवान भी, बहावला वाकिफ है वो निगेवान भी, वो हर हाल से वाकिफ है, वो हर हाल से वाकिफ है, वो हर वही है दिलों के अंदर, वही है मुसीबत के साए में, वही है दिलों के अंदर, वही है मुसीबत के सायों में, वो कभी डूबने नहीं देगा मुसीबत के समंदर में, वो कभी डूबने नहीं देगा मुसीबत के समंदर में। या बहावला बहा के इंसाफ की चक्की, बहा के इंसाफ की चक्की जरा धीरे से चलती है, मगर चक्की के पट्टों में बहुत बारीकियां पिसती है, मगर चक्की के पट्टों में बहुत बारीकियां पिसती है, ये हमारी नियत से मुतमईन होती हैं। कभी मायूस मत होना मुसीबत के शाये में, कभी मायूस मत होना मुसीबत के शाये में। या बहावला बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। वाह क्या खूब, बहुत बहुत धन्यवाद दानिश जी, जिन्होंने सिर्फ 4 मिनट में ही हमें इतना कुछ बता दिया जो कि बिल्कुल भी आसान नहीं है। और जैसे कि उन्होंने अपने दूसरे भाग में इतना उत्साहित कर दिया है हम सबको, तो उसी उत्साह को साथ रखते हुए हम अपने अगले कार्यक्रम पे चलते हैं जो कि है नृत्य। तो एक क्लासिकल नृत्य लेके आ रही है रेशमा टेम्पल से। तो डियर फ्रेंड्स वी हैव क्लासिकल डांस फ्रॉम रेशमा फ्रॉम टेम्पल। तो मुझे ऐसा लगता था जैसे मेरी सारी दुनिया में गीतों की रुत और रंगों की बरखा है, खुशबू की आंधी है, बहकी हुई सी अब सारी फिजाएं है, बहकी हुई सी अब सारी हवाएं है, कोई हुई सी अब सारी दिशाएं है, बदली हुई सी अब सारी अदाएं है, जारी उमंगे है, ललक रहा है दिल, सांसों में तू पाए हो तो नगमे है, आंखों में सपने है, सपनों में बीते हुए सारे वो लम्हे है, जब कोई आया था नजरों पे छाया था दिल में समाया था, कैसे मैं बताऊं तुम्हें कैसा पाया था, प्यारे से चेहरे पे बिखरी जो जुल्फे, तो ऐसा लगता था जैसे कोहरे के पीछे एक ओस में धुला हुआ फूल खिला है, जैसे बादल में एक चांद छुपा है और झांक रहा है, जैसे रात के पर्दे में एक सवेरा है, रोशन रोशन आंखों में सपनों का सागर, जिसमें प्रेम सितारों की चादर जैसे झलक रही है, लहरों लहरों बात करे तो जैसे मोती कर से, जैसे कहीं चांदी की पायल गूंजे, जैसे कहीं शीशे के जाम गिरे और टूटे, जैसे कोई चुपके सितार बजाए, जैसे कोई चांदनी रात में गाए, जैसे कोई हौले के पास बुलाए, कैसी मिली बात थी वो, कैसी मुलाकात थी वो, जब मैंने जाना था नजरों से कैसे निकल गए दिल, और आरज़ू है कैसे मंजिल, और कैसे उतरता है चांद जमीन पर, कैसे कभी लगता है सर गिर गए तो बस मेरी, किसने भला मुझे और समझा मुझे, हम जो मिले हैं हमें ऐसे ही मिलना था, गुल जो खिले हैं उन्हें ऐसे ही खिलना था, जन्मों के बंधन जन्मों के रिश्ते हैं, जब भी हम जन्मे तो हम यूं ही मिलते हैं, कानों में मेरे जैसे शहद से खिलने लगे, खाबों के डर जैसे आंखों में खिलने लगे, खाबों की दुनिया भी कितनी हंसी और कैसी रंगी थी, खाबों की दुनिया जो कहने को थी पर कहीं भी नहीं थी, खाब जो टूटे मेरे आंख जो खुली मेरी होश, जो आया मुझे मैंने देखा मैंने जाना, वो जो कभी आया था रात
बातें हैं, उनमें सिर्फ राज है, उनमें सिर्फ दर्द की रंज की बात है, और फरियाद है मेरा अब कोई नहीं, मैं हूँ और खोए हुए प्यार की याद है, मैं हूँ और खोए हुए प्यार की याद है, मैं हूँ और खोए हुए प्यार की याद है। Thank you, dear Reshma. Your breathless song has really made us breathless. And before that, you know, Danish had shared a very beautiful poem. It was on Baha'u'llah and pandemic. So it was like, you know, like how Baha'u'llah sacrificed his whole life for us. And then like, and you know, like when, and during this pandemic also, when we were like, we didn't know like what to do, and we didn't know like, okay, now what will happen, how this year will go, what are we going to do with our jobs, our education, our activities, and how are we going to celebrate the holidays? And then, like, you see, though we couldn't, like, you know, be with each other physically, but still, because of the blessings of Baha'u'llah, we all are together here, though in a virtual platform. And it was the prayers which gave us strength. We had always prayed together. I remember like how Baha'i House of Worship, they would like, you know, conduct the virtual devotional program for us. And that had really given us strength to be together, to be hopeful, to wait for the confirmation of God that yes, no matter what, we are going to, you know, cross this. And of course, we had 3 messages from the House of Justice. And it was like, you know, it was so beautiful, and it gave us more hope. So thank you, Baha'u'llah, Baha'u'llah and Baha'i House of Worship and our dear Universal House of Justice for guiding us throughout this pandemic. We have actually, you know, crossed 8 months of this, and yet we all are together and celebrating this beautiful day. तो मित्रों, हम धन्यवाद देना चाहेंगे हमारी लोकल स्पिरिचुअल असेंबली को, हमारी तकनीकी टीम को और हमारी जो टास्क फोर्स थी। तो मित्रों, और हम एक और लोगों को भी धन्यवाद देना चाहेंगे, जो कि है आप, हमारे सहभागी। आपके बिना ये कार्यक्रम बेशक बिल्कुल ही असंभव था। तो थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर कमिंग। So thank you, friends, for being with us. We would like to thank the local spiritual assembly. We would like to thank the task force who have put this program together. We would like to thank the technical team who have been helping us for the last 2 days. And we would like to thank all the participants who made this program possible, because we had very little time. We asked them, you know, we asked them to record the video and this. So they were very helpful and they were very cooperative for that. We thank everyone. And most importantly, we thank all of you for joining us together and being with us and showing your radiant faces to us, which really gave us our strength and joy. Happy feast to everyone.